तो गाइस ये बाइक का इंजन हम लोग तो रात को ही फिटिंग कर दिया था, बट रात को हम लोग स्टार्ट नहीं किया है। इधर का जो लोग रहता है वो लोग का डिस्टर्ब होगा, तो अभी इसको हम स्टार्ट करेंगे। काफ़ी रात हो चुका था तो इसीलिए हम लोग स्टार्ट नहीं किया है, क्योंकि इसका ऐसे भी साइलेंसर खुला हुआ है और इसका ज़्यादा ही साउंड होता है स्टार्ट करने से, बुलेट वगैरह, तो इसीलिए इसका हमने अभी स्टार्ट करेंगे इसको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेड कवर खोला हुआ है। बंद हो गया, बाइक में तेल नहीं है, तो स्टार्ट करते हैं फिर एक बार चौक तान के।